इसको मत छोड़ना, इसको यहीं बिठा के रखो। हाँ पकड़। नहीं उठ रही है, उठा, बढ़िया करके उठा। हाँ देख तो रहा हूँ मैं, देख तो रहा हूँ। हाँ देख भी रही है तुझे बहुत बुरी तरह से। उठ गई, गोदी में पकड़ फिर। क्या हुआ? नहीं तो कहाँ काटी यार? हाँ पर मैं नहीं। अब बहुत हैं। बच्चे लोग बैठे हैं, क्या बात है। इसको तो नहीं देना है नोटे को। या ओ भैया ये हमारे पड़ोसी हैं। ले बेटा पकड़। तुम्हारा तुनूर बेल क्या खाए कम दे रहा है क्या? नमक भी लगा। तो तुम मेहरबानी क्या करना है, हम बाजार बाजार वाल ना देनी चाहिए, घर वाल से। तुनूर बेल तो हमारे तो बाटा में पार्टी करा है तो मैं तो ना बोल रही हूँ, ये बोल रही है तुनूर बेल। तुनूर की बोल दो को मैं कौन ना खबर सुनाता है भाई। ना किसने कहा बोली खाएगी? तो ये गुआर है क्या ना कुछ गुआर में कदल को गुआर। अरे तुम तो यहीं बैठे हो।
इसको पकड़ो, ये दोनों में लगाओ नमक। यार वीडियो साफ नहीं आने वाली थी हमारी गड्डी में। तो नमक ले ले बाबू। इसको तो ऐसे ही देना पड़ रहा है, ये भिखारी है हमारे।